हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल जीके मोटिवेट। तो दोस्तों, आज हम इतिहास के टॉप 25 क्वेश्चन को कवर करेंगे जो पार्ट 6 के रूम में होगा। तो चलिए एक मोटिवेट लाइन के साथ वीडियो को शुरू करते हैं। सीढ़ियाँ उन्हें मुबारक हो जिन्हें छत तक जाना है। सीढ़ियाँ उन्हें मुबारक हो जिन्हें छत तक जाना है। हमारी मंजिल तो आसमां है, हमें सीढ़ियाँ खुद ही बनाना है। हमारी मंजिल तो आसमां है, हमें सीढ़ियाँ खुद ही बनाना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, गायत्री मंत्र के रचयिता कौन है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, गायत्री मंत्र के रचयिता कौन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, विश्वामित्र। गायत्री मंत्र के रचयिता विश्वामित्र हैं। गायत्री मंत्र का उल्लेख ऋग्वेद में किया गया है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, ऋग्वेद के 9वें मंडल में किस देवता का उल्लेख है। ऋग्वेद के 9वें मंडल में किस देवता का उल्लेख है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सोम, यानी कि सोम देवता का उल्लेख है ऋग्वेद के 9वें मंडल में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत का सर्व प्राचीन धर्म ग्रंथ कौन सा है। भारत का सर्व प्राचीन धर्म ग्रंथ कौन सा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि वेद। वेद भारत का सर्व प्राचीन धर्म ग्रंथ है। वेद के रूप में आ जाएगा ऋग्वेद, यजुर्वेद, अर्थवेद, सामवेद, यानी कि सबसे धर्म प्राचीन ग्रंथ है वेद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, वह कौन सा वेद है जो गद्य एवं पद्य दोनों में है। वह कौन सा वेद है जो गद्य एवं पद्य दोनों में है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यजुर्वेद। यजुर्वेद एक ऐसा वेद है जो गद्य एवं पद्य में है, यानी कि इसकी रचना की गई है गद्य एवं पद्य दोनों में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस वेद को भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किस वेद को भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सामवेद। सामवेद को ही भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, यजुर्वेद के पाठकर्ता को क्या कहते हैं। जो यजुर्वेद है उसके पढ़ने वालों को क्या कहा जाता है, यानी कि यजुर्वेद के पाठकर्ता को क्या कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अर्धयु। अगला क्वेश्चन है, मत्स्य पुराण किस वंश से संबंधित है। मत्स्य पुराण किस वंश से संबंधित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सातवाहन। सातवाहन का संबंध मत्स्य पुराण से है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ऋग्वेद। सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद है। और सबसे बाद का वेद है, यानी कि सबसे मॉडर्न वेद है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यानी कि अर्थवेद। अर्थवेद सबसे आधुनिक वेद है और सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, जातक कथा का संबंध निम्न में से किससे है। जातक कथा का संबंध निम्न में से किससे है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गौतम बुद्ध। गौतम बुद्ध का संबंध जातक कथा से है, यानी कि गौतम बुद्ध से संबंधित जो कहानियां हैं उन्हें जातक कथा में लिखी गई है, यानी कि उसे जातक कथा कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, आदिमानव ने सर्वप्रथम किस पशु को पालतू बनाया। आदिमानव ने सर्वप्रथम किस पशु को पालतू बनाया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कुत्ता। कुत्ता को ही आदिमानव ने सर्वप्रथम पालतू पशु बनाया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक होमोसेपियन मानव का उद्भव किस काल में हुआ। आधुनिक होमोसेपियन मानव का उद्भव किस काल में हुआ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उच्च पाषाण काल में। उच्च पाषाण काल में ही आधुनिक होमोसेपियन मानव का उद्भव हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, मानव ने आग का प्रयोग किस काल में प्रारंभ किया, यानी कि मानव के द्वारा आग का प्रयोग किस काल में किया गया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नवपाषाण काल। नवपाषाण काल में ही मानव के द्वारा आग का प्रयोग किया गया था सर्वप्रथम। अगला क्वेश्चन है, मानव ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया, यानी कि मानव के द्वारा सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया गया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तांबा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है। सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मुंडकोपनिषद से। मुंडकोपनिषद से ही सत्यमेव जयते को लिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, आर्यों का मूल निवास स्थान कहाँ था? आर्यों का मूल निवास स्थान कहाँ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मध्य एशिया। मध्य एशिया ही आर्यों का मूल निवास स्थान था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, आर्य भारत में सबसे पहले कहाँ बसे? आर्य भारत में सबसे पहले कहाँ बसे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सप्त सैंधव प्रदेश में। सप्त सैंधव प्रदेश में आर्य सर्वप्रथम बसे थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में मूर्ति की पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? भारत में मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सिंधु सभ्यता से। सिंधु सभ्यता से ही भारत में मूर्ति पूजा का आरंभ माना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, मानव द्वारा प्रयोग में लाई गई पहली फसल कौन सी थी? मानव द्वारा प्रयोग में लाई गई पहली फसल कौन सी थी, यानी कि मानव ने सर्वप्रथम किस फसल का उपयोग किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गेहूँ। गेहूँ ही मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयोग में लाई गई फसल थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, ऋग वैदिक आर्य किसकी पूजा करते थे? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ऋग वैदिक आर्य किसकी पूजा करते थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रकृति की। प्रकृति की पूजा ऋग वैदिक आर्य किया करते थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, ऋग वैदिक देवताओं में सबसे महत्वपूर्ण देवता कौन थे? ऋग वैदिक देवताओं में सबसे महत्वपूर्ण देवता कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इंद्र। इंद्र ऋग वैदिक देवताओं में सबसे महत्वपूर्ण देवता थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय पुरातत्व विभाग के जन्मदाता कौन थे? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। भारतीय पुरातत्व विभाग के जन्मदाता कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दयाराम साहनी। दयाराम साहनी ही भारतीय पुरातत्व विभाग के जन्मदाता थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मृतकों का टीला। मृतकों का टीला ही मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता मुख्य रूप से कैसी सभ्यता थी? यानी कि क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता मुख्य रूप से कैसी सभ्यता थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नगरी। नगरी सिंधु सभ्यता की एक मुख्य विशेषता थी, यानी कि सिंधु सभ्यता नगरी सभ्यता थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता में विशाल स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुआ है? सिंधु सभ्यता में विशाल स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो से ही विशाल स्नानागार प्राप्त हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा स्थलों में कांस्य नर्तक की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है? हड़प्पा स्थलों में कांस्य नर्तक की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मोहनजोदड़ो से। मोहनजोदड़ो से ही कांस्य की नर्तक की मूर्ति प्राप्त हुई है। तो दोस्तों आज के 25 क्वेश्चन समाप्त होते हैं। अगर वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। अब फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में पार्ट 7 के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो। प्लीज़ सब्सक्राइब एंड सपोर्ट मी। बेस्ट ऑफ लक। थैंक यू।